हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका नौकी तक यूट्यूब चैनल के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और जानने वाले हैं बिहार बेल्टोन भर्ती से रिलेटेड एक न्यू अपडेट्स के बारे में, जिसका ऑफिशियल नोटिस जो है डिपार्टमेंट की तरफ से रिलीज़ कर दिया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। एंड इस ऑफिशियल नोटिस में बात की गई है टाइपिंग टेस्ट के बारे में, एडमिट कार्ड्स कब आएगा, एग्ज़ाम्स कब होगा, एंड आपको नौकरी कैसे मिलेगी, किन चीज़ों को फॉलो करना है, किन बातों पर ज़्यादा ध्यान देनी है, टाइपिंग टेस्ट आपको कैसा करना है, इससे रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन दी गई है इस वीडियो में। ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू भी मैं आप लोगों को बताऊँगा, स्टेप बाय स्टेप पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लेते हो तो आपको बहुत ही नॉलेज मिल रहा है, बहुत ही हेल्प मिलने वाला है आप लोगों को इस वीडियो से। तो आई होप कि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखोगे। तो गाइस, बिना किसी देरी के सबसे पहले मैं आप लोग उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे ले जाना चाहूँगा, उस ऑफिशियल वेबसाइट पे ले जाना चाहूँगा जहाँ पे ये सारी बातें की गई और बताया गया। ये ऑफिशियली है, 100% एक्यूरेट है, इस पर आप ट्रस्ट कर सकते हो। तो बिना किसी देरी के हम लोग चलते हैं डायरेक्ट उस ऑफिशियल वेबसाइट पे। एंड ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने से पहले बता दूं दोस्तों कि इस चैनल्स के माध्यम से मैं आप लोगों को डेली बेसिस पे नई नई जॉब्स की अपडेट देता रहता हूँ, नोटिफिकेशंस के बारे में बताता रहता हूँ। तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर देना। इससे क्या होगा कि डेली बेसिस पे नई नई जॉब्स की अपडेट आप लोगों को मिलता रहेगा, चाहे आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो। एंड दोस्तों, हमारा एक टेलीग्राम का चैनल भी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहाँ भी आप हमारे ज्वाइन जरूर कर ले, क्योंकि वहाँ भी डेली बेसिस पे नई नई जॉब्स की अपडेट देता रहता हूँ। एक बार आप जाके चेक कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। अगर पसंद आता है तो ज्वाइन कर सकते हैं। तो ज़्यादा मैं आप लोगों का टाइम नहीं लेने वाला हूँ, डायरेक्टली मैं आप लोगों को उस ऑफिशियल वेबसाइट पे ले जाने वाला हूँ, उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे ले जाने वाला हूँ जहाँ पे ये पूरी इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो गाइज, लास्ट तक देख लो, उसके बाद कोई दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, ये ऑफिशियल नोटिस देख रहे हो आप, इसके बाद मैं आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पे ले जाना जो वाला हूँ और वहाँ पे बताने वाला हूँ कि टाइपिंग टेस्ट वगैरह आप कैसे कर पाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं बिहार स्टेट इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड की तरफ से रिलीज़ किया गया है। एंड किस संबंध में रिलीज़ किया गया देख सकते हैं, सूचना दिया गया है। DEO डाटा एंट्री ऑपरेटर दक्षता परीक्षा MCQ में सफल अभ्यर्थियों के लिए कंप्यूटर आधारित टाइपिंग परीक्षा के संबंध में। वैसे कैंडिडेट जो एग्जामिनेशन में पास हो चुके हैं, टाइपिंग टेस्ट में जिनको शामिल होना, उनके लिए जो है ये नोटिस जारी की गई है, इसे बताया गया है, देख सकते हैं। एक बार आप पढ़ भी सकते हैं। यहाँ पे बेल्ट्रॉन विज्ञापन संख्या इतनी दी गई है 18/3 के विरुद्ध में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराए हुए तथा बेल्ट्रॉन की परीक्षा में जो है सूचना इतना के नवंबर दिसंबर 2019 में आयोजित परीक्षा एग्जाम कब हुआ था, नवंबर दिसंबर में जो एग्जाम लिया गया था डिपार्टमेंट की तरफ से। दक्षता परीक्षा में जो है सम्मिलित हुए तथा सफल हुए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके लिए जो है द्वितीय चरण की जो है कंप्यूटर आधारित परीक्षा जो होती है टाइपिंग की परीक्षा दिनांक 18, 19, 20, 21 फरवरी को आयोजित की जाएगी। तो आपको डेट्स देख लेना है कि इस 4 डेट्स में किस डेट में आपका एग्जाम्स होने वाला है। अब बात की गई है कि हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों टाइपिंग के दक्षता परीक्षा की एक ही दिन कंप्यूटर पर ली जाएगी। प्रत्येक टाइपिंग परीक्षा 10 मिनट की होगी। दोनों टेस्ट के बीच जो है 10 मिनट का अंतराल दिया जाएगा। एंड स्पीड की बात की गई, यहाँ पे देख सकते हैं दक्षता जो होगा अंग्रेजी में, इंग्लिश की बात करूँ तो 30 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए। एंड हिंदी में जो है न्यूनतम जो होनी चाहिए 20 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए। उसके बाद बताया गया है कि अभ्यर्थी जो है ये जो एग्जाम्स जो यहाँ पे देख सकते हैं, परीक्षा स्थल की बात की गई है, पाटलिपुत्र पटना होगा तथा परीक्षा की तिथि एवं समय एडमिट कार्ड में अंकित होगा। अभ्यर्थी अपने रजिस्ट्रेशन नंबर का उपयोग कर जो है पूर्व की भांति 11/2/2020 से जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। यानी 11 तारीख को जो है 11 फरवरी को आपका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का। एंड अगर किसी तरह की कोई प्रॉब्लम होती है तो आप इस हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हैं, यहाँ पे दी गई है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड। तो मैं आप लोगों को उस ऑफिशियल वेबसाइट पे ले जाना चाहूँगा, डिपार्टमेंट का जो ऑफिशियल वेबसाइट है। दोस्तों, मैं आ चुका हूँ ऑफिशियल वेबसाइट पे जो डिपार्टमेंट का है, बिहार स्टेट इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड की तरफ से जो है। एंड यहाँ पे देख सकते हैं, जब इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा नीचे। जैसे ही उस लिंक पे आप क्लिक करोगे, इस तरह का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। अगर आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करते करते जो है यहाँ पे नोटिस एंड सर्कुलर से रिलेटेड बताया गया है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, MCQ क्वालिफाइड टेस्ट जो है DU टेस्ट टाइपिंग टेस्ट है, इसमें आपको जो है क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करके जो है इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आके जो है अपना टाइपिंग टेस्ट जो है यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो, इस तरह पे करके आप जो है कर सकते हैं। तो एक काफ़ी जो है अच्छी जो है एक इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों को दी गई है इसके माध्यम से, और एक अच्छी फैसिलिटी दी गई है। तो आई होप कि इस फैसिलिटीज़ का फ़ायदा उठा पाओगे। एंड एक और भी वैकेंसी चाहिए दोस्तों, जिसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है। अगर आप फिर से एक नई स्टेनोग्राफर के पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट आई है, अगर उसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हो, यहाँ से न्यू रजिस्ट्रेशन में जाकर क्लिक करके कर सकते हो। बाकी अगर डिटेल्स में इस वीडियो में जानना है, इस वैकेंसीज़ के बारे में जानना है, तो लिंक जो वीडियो जो है चैनल पे मिल जाएगा, वहाँ पे जाकर आप चेक कर सकते हो। तो गाइज, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो कि बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है आप लोगों के लिए, अगर आप एक कैंडिडेट हो जिन्होंने एग्जाम
पास किया है, टाइपिंग टेस्ट देना है, तो वहाँ से आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं यहाँ पे आके, और बहुत सारा हेल्प मिलने वाला है। तो गाइज़ उम्मीद करूँगा कि जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर की है आपको पसंद आया होगा। अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो एक लाइक शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में इस वीडियो को शेयर करें। फिलहाल आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच अपना प्यार इसी तरह बनाए रखने के लिए।